हेलो दोस्तों, मैं जितेंद्र। आज हम बात करेंगे एल जी वॉशिंग मशीन। फुली ऑटोमेटिक मशीन है, तो इसके बारे में बताएंगे कैसी मशीन है, आपको बताएंगे। तो हम बता रहे हैं, ये है स्मार्ट इन्वर्टर 6.2 kg की जो फुली ऑटोमेटिक मशीन है। तो इसमें हम कैसे वॉश करते हैं, कैसे कपड़े धुले जाएंगे, क्या क्या फंक्शन है इसके, वो हम सभी बताने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके अंदर। ये आपका टब दिया हुआ है, ये आप जब वॉश करेंगे तो ये इसको आप निकाल के इसको आप साफ कर सकते हैं, फिर उसके बाद इसको वापस ही लगा सकते हैं। हम बात कर लेते हैं कुछ फंक्शन के बारे में। तो जब आप मशीन को ऑन करेंगे तो आपको एक पावर बटन ऑन करना पड़ेगा, तो मशीन एक चालू हो जाएगी, इस तरह बीप देगी। तो आप ये प्रोग्राम को सेट कर सकते हैं। नॉर्मल में आप नॉर्मल कपड़े, रेगुलर बेस वाले कपड़े धो सकते हैं, और आप जेंटल में जैसे आपके वुलन कपड़े हैं वो धुल सकते हैं। तो एक बार में आपको जल्दी कपड़े धुलने हैं और कम गंदे हैं तो धुल सकते हैं। स्ट्रॉन्ग वॉशिंग जीन्स हुई, जितने भी स्ट्रॉन्ग जो ज़्यादा गंदे हैं उनको धुल सकते हैं। और बात करते हैं प्रोग्राम 2 की बात। नॉर्मल कपड़े जो वैस पे धुल सकते हैं, जैसे रेगुलर कम गंदे होते हैं वो धुल सकते हैं। एक्वारेजर में अगर पानी आपका ज़्यादा खर्च हो रहा है, पानी बचता है, इसमें स्पिन नहीं होगा, पानी बाहर मतलब सुखाएगा नहीं कपड़े, और इसमें पानी वो बाहर अंदर ही रखेगा। और आपका टप क्लीनर, जब आपका 3 महीने बाद अगर इसका मशीन गंदी हो जाए, 3 महीने बाद इसको आपको साफ कर देना है। इसमें 100 ग्राम का एक सिल्का पाउडर आता है, वो डाल के और उसमें साबुन डाल के इसको हम पूरा इसको टप क्लीन कर सकते हैं, इससे इसकी पूरी गंदी बाहर निकल सकती है। आपको अगर कोई भी अगर आपको वॉश करना है या टप क्लीन कुछ भी करना है, तो आपको कुछ नहीं, नॉर्मल सा आपको पावर ऑफ करना है। नॉर्मल पावर ऑफ करना है, स्टार्ट करना है, दोबारा ऑन करके फिर आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। बीप के लिए हाई और लो कर सकते हैं। वाटर कितना लेना है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, तो उसी आपका टाइम बढ़ जाएगा। और आप वॉश कितनी बार कराना चाहते हैं, 15 बार या 25 बार जो भी है, आपको इसको सिलेक्ट कर सकते हैं आराम से। इसको इतनी बार और रेंज कितनी बार कराना वो आप कर सकते हैं। स्पिन करना हाई या लो में वो आप इसको कर सकते हैं। और आप जब भी इसको अगर टाइम डिले देखना है, टाइम डिले भी इसमें कर सकते हैं, कितने टाइम तक रखना है। जितना टाइम आप डिले कर देंगे, उतने घंटे, 4 घंटे, जितने चाहे उतना टाइम आप इसको कर सकते हैं। बस जब भी सिलेक्ट करना हो तो आपको पावर को ऑफ करना है इस तरह, और पावर को फिर ऑन करके दोबारा से आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी सिलेक्ट करना है आप इसको अच्छे से कर सकते हैं। तो आपको कोई भी अगर वॉश करना हो, कुछ भी करना हो, तो आप बस नॉर्मल से कुछ पावर ऑन करना है इसको। उसके बाद आप इसको कोई भी इसमें चाहते हैं तो मैनुअली ये अपने आप ले सकता है। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो ये अपने आप ही जो भी कपड़े डालेंगे वो इसमें अपने आप ही आपको जरूरत है, क्योंकि ये ऑटोमेटिक है तो ये अपने आप ले लेगी। कितना पानी लेना, कितना रिंच कराना वो अपने आप ही सिलेक्ट। अगर आप चाहते हैं कि अपने द्वारा करना चाहते हैं तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं उनके द्वारा। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी है तो बने रहिए हमारे चैनल से, और हम और इसके आगे कपड़े धोने कैसे क्या है वो हम जरूर बताएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आप इस तरह इसको टैप के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कुछ भी जानकारी लेनी है तो बस मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, तो आपको पूरी जानकारी हम देंगे। एक वीडियो बनाएंगे जिसमें आपको कपड़े कैसे तो ले जाएंगे वो हम जरूर बताएंगे। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।